मैंने बहुत पुराना एक जुमला कहा था, फिर कहता हूँ, गरीबों की बद्दुआएं दिन में नहीं सताती, गरीबों की बद्दुआएं रात को सताती हैं। जब एसी पूरा लगा हो, घर पूरा बेहतरीन बना हो और नींद ना आए, और अपने ही घर से खौफ आए, और अपने ही मकाम से बंदा बेचैन होके उठे, और कभी छत पे और कभी नीचे, और पता नहीं मुझे क्या है और पता नहीं मुझे क्या है, तो फिर वो इस्तिग़फ़ार करे। फिर वो जिस